हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल चिन्नू 37। आज आपको थायराइड ग्लैंड को बैलेंस करने के लिए एक प्राणायाम बताया जाएगा। थायराइड ग्लैंड हमारे गले में होती है बटरफ्लाई के जैसे। जब थायराइड ग्लैंड इम्बैलेंस होने लगता है तो हमारे बाल भी झड़ने लगते हैं और हमारी स्किन से संबंधित कई सारी प्रॉब्लम सामने आने लगती है, पिगमेंटेशन, कील मुहासे, ये सब। और टाइम पीरियड भी हमारा कभी पहले तो कभी बाद में, ये भी आगे पीछे हो जाता है। अगर आप कुछ भी कर रहे हो, कुछ भी, उसमें श्रद्धा रखिए, विश्वास रखिए, रिजल्ट आपके पक्ष में जरूर रहेगा। अगर आपको थायराइड है और आप सभी कुछ चीज़ें करते हो, अपने लाइफस्टाइल में बदलाव करो, प्राणायाम कीजिए, जो आपके डॉक्टर ने कहा है वो सब चीज़ें फॉलो कीजिए, तो रिजल्ट जरूर आपके पक्ष में रहेगा। आप गर्म पानी पीजिए, ठंडी चीज़ों से परहेज कीजिए। डॉक्टर ने जिन चीज़ों को आपको खाने को मना किया है उन्हें मत खाइए। साथ ही अनुलोम विलोम, कपालभाति और एक जो स्पेशली थायराइड के लिए है उज्जाई प्राणायाम, जो मैं अभी बताने वाली हूँ, इससे आप कीजिए। आपका थायराइड बहुत जल्द क्योर हो जाएगा, क्योंकि कई लोगों ने योग के जरिए अपनी समस्याओं को, अपनी फिजिकल समस्याओं को दूर किया है। उनमें से आप भी हो सकते हो। इस तरीके से सुखासन में बैठते हुए रीढ़ की हड्डी सीधी होनी चाहिए। गले को संकुचित करके, गले को टाइट करके हमें सांस भरना है। और फिर ठुड्डी को कंठकूप से लगाइए और जालंधर बंद भी लगाइए। चाहो तो आप मूल बंद भी लगा सकते हो। फिर वाहिनी नासिका से सांस को बाहर निकाल दीजिए और फिर वापस हम यही क्रिया करेंगे। जालंधर बंद। कुछ देर के लिए यथा स्थिति में रुके रहेंगे और फिर वाहिनी नासिका से सांस को बाहर निकाल देंगे। इस तरीके से उज्जाई प्राणायाम किया जाता है और आप ये शुरू में 3 बार कीजिए और फिर 11, 12 बार या 15 बार भी इजीली आप कर सकते हो।